मोनिका बेटा। अरे मॉम डैड आप लोगों तो वहां होना चाहिए था ना, मैं अभी आ रही थी। अरे बेटा तुमसे कुछ बातें करने के लिए मन किया तो हम आ गए। हाँ लेकिन अगर हम सब लोग यहाँ होंगे तो उन्हें फिर से लगेगा कि मैं। नहीं बेटा ऐसी कोई बात नहीं है, किसी को कुछ नहीं लगेगा और तुम इसकी फिक्र मत करो। और इन छोटी मोटी बातों से घर का प्यार बनता या बिगड़ता नहीं है। लेकिन डैड मैंने जो कुछ भी किया वो हुआ था बेटा, जिसे हम सब भूल चुके हैं एक बुरे सपने की तरह। तुम भी भूल जाओ। हाँ बेटा, बल्कि हम तो तुम्हें थैंक्स कहने आए हैं। थैंक्स मुझे क्यों डैड, मैंने तो बस अपनी गलती सुधारी है। बेटा गलती को मानना सबसे बड़ी बात है। तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया और तुम इस बात को इतनी जल्दी समझ जाओगी, फ्रेंकली हमें भी इसकी उम्मीद नहीं थी। डैड मुझे तो आप लोगों ने समझाया है, इनफैक्ट थैंक्स तो मुझे कहना चाहिए आपसे। देखा मैंने कहती थी कि हमारी मोनिका कितनी समझदार है। हाँ वो तो है, लेकिन बेटा तुम्हें नहीं पता तुमने इस परिवार को कितनी खुशी दी है। देखो आज तुम्हारी वजह से ये परिवार एक बार फिर पूरा हो गया है। तुमने बाहर नहीं देखा लोग कितने खुश थे, किस तरह तुम्हें आशीर्वाद दे रहे थे। हाँ जानती हूँ डैड, मैंने भी तो बाद में रियलाइज किया कि ये सब कुछ करके मैंने कितना कुछ मिस किया है। और फिर मैंने सोचा कि मैंने आप लोगों का इतना दिल दुखाया है, उसके लिए पता नहीं आप लोग मुझे माफ करेंगे या नहीं। बेटा माफी और सजा की अपनों के बीच में कोई जगह नहीं होती, जगह होती है तो सिर्फ प्यार की। हाँ डैड लेकिन मैं नहीं देख पाई इस प्यार को, इसलिए मैंने जो कुछ भी मिस किया है उसे मैं वसूल करके ही रहूंगी। उतना नहीं बेटा, उससे भी ज्यादा। वी लव यू। यस वी लव यू। मॉम आप लोग चलिए, मैं बस अभी आती हूँ। जल्दी आना। ओके ओके सी यू। बाय। पता नहीं ये लोग इतना अच्छा बनकर कैसे रह सकते हैं। मेरे तो मुंह में ही दर्द हो गया है ऐसे मुंह बनाकर मीठी मीठी बातें करते करते। पता नहीं और कितनी झूठ बोलने लगे, या फिर मुझे तो लगता है अब सच बोलने का मौका ही नहीं मिलेगा। यानी कि इस परिवार को तो ये झूठ ही तोड़ेगा। बहुत प्यार करते हैं ना, सबसे पहले तो इस प्यार को ही खत्म कर देना। पहले मुझसे यही गलती हुई थी पर दोबारा मैं ये गलती कभी नहीं करूंगा। इस बार मैं झुकी हूँ क्या, अगली बार वो झुकेंगे। वेरी गुड मोनिका, बस ऐसे ही खेलती जा अपना खेल, जीत तो तेरी ही है।